आज इस गाड़ी में प्रॉब्लम ये है, इसमें पानी का निशान आ रहा है, ये आप देख सकते हैं। उसके बाद हम स्कैनर कर रहे हैं। अब इसमें देखते हैं क्या फॉल्ट है। टोरस है। डाटा में गए। अभी मेरे पास गाड़ी है ये चेक करने के लिए। इसका है मैप सेंसर। प्रॉब्लम ये आ रही थी, इसका मैप सेंसर देख लेंगे हम। ये इसका मैप सेंसर है। गाड़ी पहले मिसफायरिंग थी। अब हम इसको क्लियर करेंगे। स्विच ऑन करा। इसको क्लियर करा हमने। ये वापस ब्लीडिंग करके ऑफ हो गया। अब हम इसका वायर निकाल के इसको अच्छे से क्लीन करेंगे। कुछ